तो ऐसे तो डाक वाला कुछ इनका क्या तो ये सब हाँ यार ये सब तो हो गए बाहर में चाहिए हाँ रूम है एक बरामदा है जो भी पीछे से बैसल हाथ हमारे वो पकड़ रहे हैं बैसल एक से दो हाँ ऐना सकते हाँ कोनो की छै ई वाला चना कथी संगे दै छियै लिट्टी संगे
वह चौकी सटा के लगा दे। अरे बराबर में ज्यादा नहीं। आराम से हो जाए।
हल्दी से मार दो ना ऊपर से देख लो आगे पीछे करो इसके नीचे कंकर है उठाओ इसको उठाओ कंकर है नीचे कुछ हंसते कुछ गाते तेरी आँखों के साए चुराए नशीली यादों में यहाँ के मखान वाला पोखर नहीं मखान वाला ये पुराई थी ना 607 फीट है माछे का ध्रुवमिदं परो द्रव्याधं जगति कदल